बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो निहायत मेहरबान रहम करने वाला है। फिर तमाम देखने दोस्तों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आप सब उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज आपके सामने एक छोटा सा नुस्खा रख रहा हूँ। किसी भी किस्म की खांसी हो, जिस पे कोई दवाई जो है या कोई चीज़ काम ना कर रही हो, तो किसी भी किस्म की कोई भी खांसी हो, नॉर्मल खांसी हो या वैसे कोई किसी किस्म की खांसी हो, जैसे काली खांसी वगैरह होती है, तो उस हवाले से ये एक बेहतरीन और ज़बरदस्त किस्म का नुस्खा है। छोटा सा नुस्खा है लेकिन बहुत मुजर्रब नुस्खा है, मेरे अपने इस्तेमाल में भी है और बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है। इसमें दोस्तों चंद एक चीज़ें हैं, छोटा सा नुस्खा है, इतना बड़ा नुस्खा भी नहीं है। वो आपके सामने लिखी नज़र आ रही हैं। आपको सारा तरीकाकार बताता हूँ कि कैसे इसको बनाना है और इसकी मिकदार क्या है और इस्तेमाल किस तरह करना है। लेकिन उससे पहले मेरी छोटी सी गुजारिश है कि जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। सबसे पहली चीज़ है जी मियाँ साइला। उसके बाद यानी कि इसका जो आम नाम है, मशहूर नाम, वो सलारस भी इसे कहते हैं। ये आपने लेना है 4 माशा, रबल सूस यानी 7 मुलट्ठी। ये आपने लेना है 9 माशा। उसके बाद है अफ्यून, ज़ाफ़रान और मुरमकी। ये आपने लेने हैं 2-2 माशा। छोटा सा नुस्खा है। सारी चीज़ों को आपने अच्छी तरह बारीक कर लेना है और बारीक करके अगर गोली बन जाए तो ठीक, ना बने तो हल्के से पानी के साथ इस्तेमाल करके इसको जो है ना, इसकी गोली बना लेनी है। गोली की मिकदार जो है वो आपने रखनी है दाना माश के बराबर तकरीबन। दाल माश का जो दाना होता है, साबुत माश के दाने के बराबर आपने इसकी मिकदार रखनी है। और ख़ुराक जो है इसकी, आप इस्तेमाल जो है इसका, आप इस पर ज़रूरत भी कर सकते हैं, जिस वक्त ज़रूरत हो, जिस वक्त खांसी शदीद हो उस वक्त भी इस्तेमाल कर सकते हैं पानी के साथ, या वैसे आप दवाई के तौर पे सुबह और शाम 2 टाइम, और ज़्यादा तकलीफ़ की सूरत में 3 टाइम भी इस्तेमाल कर सकते हैं। खाना खाने के बाद, खाना खाने के 15-20 मिनट, आधा घंटा रोक के उसके बाद आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। बनाएं, इस्तेमाल करें, बहुत ज़बरदस्त चीज़ है और मुझे दुआओं में ज़रूर याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।